और हेल्दी बैठे हुए हैं। ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप देख रहे हो फीमेल यहाँ पर हमारे पास नीचे आ गई है। चलें फीमेल को लालच देता हूँ, ठीक है, कि क्या पता मुमकिन फीमेल नीचे उतर आए। ठीक है, ठीक है। तो चलें दोस्तों, अब हम एक बेबी को निकालते हैं, क्योंकि फ़ीमेल इससे पहले अच्छी तरीके से खुराक उठा चुकी है, तो फ़ीमेल थोड़ा सा हमारी तरफ लपक रही है। ठीक है, तो लीजिए दोस्तों, मैं अभी एक बेबी उठाने लगा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसे सेफली बाहर निकाल लिया है आपको दिखाने के लिए। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बेबी बिल्कुल ओके। आप इसका कलर देख सकते हैं, अगर सही तरीके से मैं दिखा पाऊँ। रोशनी पड़ रही है और कुछ वाज़े नज़र नहीं आ रहे कलर, अल्हम्दुलिल्लाह। बहरहाल अभी तक तो ये फ़ीमेल के ऊपर ही मुझे ज़्यादा दिख रहा है, बाकी जिस पर भी जाए, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। ये हम पहला बेबी अंदर डाल रहे हैं। ठीक है, अब मैं कोशिश करता हूँ सेकंड बेबी उठाऊँ। आप देख सकते हो फ़ीमेल ओके, फ़ीमेल को मुझसे कोई शिकायत नहीं है। ये सबसे छोटा वाला बेबी है। ठीक है, आप देख सकते हो, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। चलें ये बेबी भी हम रख देते हैं अंदर। ठीक, अब हम आखिरी वाला यानी कि जो सबसे बड़ा बेबी है वो मैंने उठाया है, और जब तक मैं उठाता फ़ीमेल जान चुकी थी कि आया उसके बच्चों के साथ कुछ हो रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आप यहाँ देख सकते हो, ये है सबसे बड़ा वाला बेबी। आप माशाल्लाह इसकी ग्रोथ देख सकते हो, इसके फैदर का कलर देख सकते हो। ठीक है, बाकी देखते हैं ग्रोथ करने के बाद आया ही किस तरह से मज़ीद दिखेगा हमें। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलें दोस्तों, इसको भी रख देते हैं हम। ठीक है, फ़ीमेल को थोड़ी सी लालच के तौर पे मैं हाथ दिखा रहा हूँ ताकि फ़ीमेल नीचे उतरे। तो ये बेबी भी हमने इसकी हांडी में छोड़ दिया है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो तीनों भाई अब एक जगह बैठे हुए हैं, फ़ीमेल भी आने को है। कल मैंने जो